कि उम्र बीतने में वक्त कहाँ लगता है जनाब, कि उम्र बीतने में वक्त कहाँ लगता है जनाब, छोटी सी तो जिंदगी है, अब उसमें भी किसी से पूछ के छुट्टी लेने पड़े तो क्या फायदा, खुद के लिए वक्त निकालने से पहले 1000 बार सोचना पड़े तो क्या फायदा, अमीर होकर यादों में गरीब निकले तो क्या फायदा, फायदा क्या है ये बताओ, किसी और से अगर हम कंट्रोल होने लगे तो ऐसी जिंदगी का मकसद बताओ, खुल के जो हंसा नहीं सके उन दोस्तों का क्या फायदा, प्यार में जो हद पार कर नहीं सके उस इश्क का क्या फायदा, उस दौलत का क्या फायदा जो अपनों के कभी काम ही नहीं आ पाया, उन सपनों का क्या फायदा जो हमें जगा नहीं सका, जिस छत के नीचे सुकून ना मिले उस घर का क्या फायदा, जिनके कंधों पे हम रो ना सके उन रिश्तों का क्या फायदा, क्योंकि उम्र बीतने में वक्त कहाँ लगता है जनाब, क्योंकि उम्र बीतने में वक्त कहाँ लगता है जनाब, छोटी सी तो जिंदगी है, अब उसमें भी कमबख्त हैप्पी एंडिंग ही ना मिले तो क्या फायदा, तो क्या